सो वेलकम बैक इस पिछली शॉर्ट वीडियोस के पार्ट 2 में। तो आज हम चलाएंगे ट्रेन, लेकिन ट्रेन तो चल नहीं रही है क्योंकि आगे की तरफ में अभी भी स्टिकी बम्स है। तो पहले हमें जल्दी से स्टिकी बम फोड़ने होंगे। जल्दी जल्दी जल्दी, ओए रुक जाओ। अब ट्रेन चल, तो यहाँ हमारे साथ पोपट हो चुका है, ट्रेन नहीं चल रही है। तो एक और पार्ट आएगा। बाय बाय।